अहले वतन को ईद उल अजहा की दिली मुबारकबाद। सलमान पारीचा, युवा नेता, समाजवादी पार्टी, झांसी। मैं सलमान पारीचा समाजवादी पार्टी की तरफ से आगामी ईद उल जुहा और रक्षाबंधन के पर्व पर तमाम देशवासियों को, प्रदेशवासियों को और शहरवासियों को शुभकामनाएं देता हूं और ईश्वर से कामना करता हूं कि हम लोग तमाम धर्मों के लोग, हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई, सब लोग मिलकर आपस में आजकल जो माहौल चल रहा है उसको न देखते हुए मिलजुल कर तमाम त्योहारों को मनाने का काम करें। झांसी में भारी बारिश और कड़े सुरक्षा इंतजामों के बीच ईद की नमाज अदा की गई। शहर ईदगाह में पेश इमाम मुफ्ती शाबिर अंसारी ने ईद की नमाज अदा कराई। इस दौरान हजारों लोगों ने भारी बारिश के बीच अमन, चैन और भाईचारे की दुआ मांगी। इसमें विभिन्न राजनीतिक दलों के नेता और अधिकारी शामिल रहे। इस मौके पर समाजवादी पार्टी के राज्यसभा सांसद डॉक्टर चंद्रपाल सिंह यादव, राहुल सक्सेना, सलमान पारीचा सहित बड़ी संख्या में सपाई मौजूद रहे। ईदगाह पर अपर पुलिस अधीक्षक देवेश पांडे, अपर नगर आयुक्त रोहन सिंह समेत कई अधिकारियों ने गले मिलकर मुस्लिम भाइयों को ईद की मुबारकबाद दी। आज ईद उल जुहा के अवसर पर मैं सभी बुंदेलखंड वासियों को, प्रदेशवासियों को शुभकामनाएं देता हूं, मुबारकबाद देता हूं और यही हमारी सब लोगों से अपील होगी कि इस मौके पर हम लोगों को मिलजुल करके भाईचारे को कायम रखना चाहिए और आगे आने वाले समय में देश को, प्रदेश को विकास के रास्ते पर आगे बढ़ाने के लिए एक अमन चैन का अच्छा वातावरण बनाने की ज़रूरत है। वहीं समाजवादी पार्टी SC/ST प्रकोष्ठ के जिला अध्यक्ष विजय झांसिया के आवास पर पहुंचे मुस्लिम भाइयों ने गले मिलकर उन्हें ईद की मुबारकबाद देकर हिंदू मुस्लिम एकता का संदेश दिया। इस दौरान जिला अध्यक्ष विजय झांसिया ने कहा कि हिंदू और मुस्लिम भाई सभी त्योहार आपस में मिलजुल कर मनाएं, इससे आपसी प्यार और मेलजोल बढ़ता है। इस दौरान रियासत अली, अख्तियार अली, मोहम्मद जावेद, ऋतिक अली, मोहसिन खान, रफीक मोहम्मद, अमन अली, रमजान खान, राशिद, शौकत अली, अजय झांसिया, रज्जू बरार, अजय अरवार, धर्मेंद्र खटीक, आनंद वर्मा सहित काफी लोग उपस्थित रहे। मेरा नाम विजय कुमार झांसिया, जिला अध्यक्ष SC/ST प्रकोष्ठ समाजवादी पार्टी। आज क्या कार्यक्रम था? आज ईद का कार्यक्रम त्योहार है। गंगा जमुना तहजीब, हिंदू मुस्लिम एकता, अखंडता का एवं भाईचारा के प्रतीक आज जो हम ईद यहाँ मना रहे हैं, हम एक हिंदू मुस्लिम एकता की मिसाल कायम रखेंगे और आपस में भाईचारा और ये ईद का जो त्यौहार है इसमें हम अमन चैन की दुआ करते हैं और सारे लोग आज ईद का त्यौहार जो मना रहे हैं इससे एक नया संकल्प लेके जाएंगे कि हम जो सांप्रदायिक पार्टियां आपस में लड़ाने का काम करती हैं, हिंदू मुस्लिमों के बीच में आपस में जो विरोध की दीवार पैदा करती हैं, उनको मिटाने के लिए हम हिंदू मुस्लिम एकता के प्रतीक ईद का त्यौहार मना रहे हैं। इससे हम एक संकल्प लेके जाएंगे कि आने वाले समय में इसी तरह से हम भाईचारा बनाए रखें और आने वाले समय सांप्रदायिक ताकतों को हटाकर और ये भाईचारा कायम रखने के लिए हम यहाँ सरकार बनाएंगे।